सतनाम वाहिगुरु साहिब जियो। ज्यों भावै त्यों राख लै, हम शरण प्रभ आए राम राजे। हम भूल बिगाड़े दिन रात, हर लाज रखाए। ज्यों भावै त्यों राख लै, हम शरण प्रभ आए राम राजे। हम भूल बिगाड़े दिन रात, हर लाज रखाए। हम बारिक तू गुर पिता है, दे मत समझाए। जन नानक दास हर कांडिया, हर पैज रखाए। हम बारिक तू गुर पिता है, दे मत समझाए। जन नानक दास हर कांडिया, हर पैज रखाए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। परम सत्कारयोग जुग जुग अटल गुरगद्दी ते सुभाईमान सर्ब सांझी वालता दे रहबर, नाम के जहाज हलत पलत दे रक्षक, लोक परलोक दे सहायक हाजिर नाजर धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज। पातशाह जी दे पावन चरना अंदर सुशोभित होए बैठे गुरु सवारे सत्संगी जनों, आप बड़भागी हो। अमृतमयी वाणी का रस भिन्ना कीर्तन गुरु के कीर्तनीय भाई साहब भाई मेजर सिंह जी शांत होरां दे जथे पासों बड़े ही प्यार अदब सहित सरवण कर रहे थे। उपरंत रोजाना की तरह चल रही लड़ीवार आसा की वार की विचार नाल साथ पाइए। पावन वचनां दी विचार नाल सांझ पाउण तो पहला आप सब माई भाई मनां नूं गुर चरनां विच एकाग्रत करो, सुरतियां नूं गुर शब्द नाल जोड़ो। बड़े ही प्यार अदब सहित रसवनी आवाज विच उचारण करो जी सतनाम श्री वाहिगुरु जी। साहिब श्री गुरु नानक देव जी महाराज पातशाह जी दे पावन मुखारबिंद तो उचारण आसा की वार दे अज दे इलाही बचन 12वीं पौड़ी दी विचार आरंभ है। चल रही रवायत मुताबक इस 12वीं पौड़ी तो पहला श्लोक उस तो पहला कीर्तनिया सिंघां वल्लों गुरु रामदास पातशाह जी दे उचारित छंदां दा भी कीर्तन कीता जांदा है, जिहदे विच सतगुरु गुरु रामदास पातशाह जी दे तीसरे शब्द दे चौथे आखिरी छंद दी विचार नाल आरंभ है। सतगुरु पातशाह जी ने अज साडे जीवां ते मेहरामत कीती। ऐ मेरे परमेश्वर जीओ, जिवें तैनूं चंगा लगदा है उवें ही सानूं रख लै। भावें चंगे हां भावें मंदे हां, किरपा करके सानूं बचा लई, रख ले, क्योंकि असीं तेरी शरण दे विच आ चुके हां। हालां असीं जिंदगी दे राह तो खुंझ के बड़ा दुख जिंदगी विच प्राप्त कीता, पर तेरी अज शरण विच आए हां, हुण तूं साडी इज्जत रखण वाला है। सतगुरु जी दे वचन ज्यों भावै त्यों राख लै, हम शरण प्रभ आए राम राजे। हम भूल बिगाड़े दिन रात, हर लाज रखाए। ऐ मेरे परमेश्वर जीओ, जिमें तुहानूं भावे, जिमें तुहानूं चंगा लगे सानूं रख लो। ज्यों भावै त्यों राख लै, हम शरण प्रभ आए राम राजे। मेरे परमेश्वर राम जीओ, असीं तेरी शरण विच आए हां, और सानूं पता है कि असीं भुल्लां करन वाले हां, असीं जीवन नूं बिगाड़न वाले हां,
हम भूल बिगाड़े हैं दिन रात। असी दिन रात आत्मिक जिंदगी वालों भुल के खुंज के विगाड़े, मैंने जीवन नूं बर्बाद कर लिया, आत्मिक जीवन नूं खराब कर बैठे। तेरे तो विछड़ के तेरे नाल टुट के असी दुख पाते रहे, ते पर तेरे दर आए आ, तेरी शरण में आया, हुण तू इज्जत रख लई। और याद रखियो, जे मनुख ये कवे मैं अपने उद्यम जोर के नाल सारे औगुणां नूं कट लवां, ते जिंदगी के सारे औगुण कट नहीं सकता। औगुणां की गिणती नहीं है। जे तां समुद्र सागर नीर भरिया ते औगुण हमारे, जिवें सागर के बूंदां की गिणती नहीं हो सकती, साडे जिंदगी के औगुणां की गिणती नहीं हो सकती। हमारी गणत ना गणिया काई, अपना बिरद पछाण, तू अपना सुभाव देख, तू औगुणां नूं कट दिन्ने, असीं तेरी शरण विच आ गए हां। असीं जिंदगी के राह तो खुंज गए ते दुख पाया। हम भूल बिगाड़े दिन रात, असीं जिंदगी के राह तो खुंज के भुल गए, असीं भटक गए, असीं जीवन नूं बिगाड़ बैठे, जीवन में दुख भर बैठे। दुख आउंदा ही उदों है जदों असीं राह तो खुंज जाने आ। दुख दे आउण दा कारण ही यह हुंदा है। मनुख रस्ते ते सही सही तुरिया जावे, साफ सड़क ते तुरिया जाए, अचानक सही रस्ते तुरदियां तुरदियां पैरां 'च इट्टां कंकड़ पत्थर कंडे चुभन लग जाण, ते वो इस गल का सबूत है असीं सही रस्ते तो भटक के उजाड़ च आ गए हां। दुख इस करके नहीं वो साडा दुश्मन है, कंडे साडे दुश्मन नहीं, पत्थर साडे दुश्मन नहीं, जिहड़े साडे पैर 'च चुभदे ने वो असल विच इस गल का प्रतीक ने। वो दुख दे के आगाह कर रहे ने, एक जानकारी दे रहे ने, एक गल चेता रहे ने भी तू अपनी असली रस्ते तो खुंज गया, आ रस्ता तेरा नहीं, तू अपना सही रस्ता लभ ले। उदों दुख फिर दारू हो जाता है। अगला श्लोक भी यही है, दुख दारू सुख रोग पिया। कंडिया ने दुख दिता, दुश्मन नहीं सी, उन्होंने एक गल की याद दिवा दी, एहसास करा दिता भी आ रस्ता तेरा नहीं, तू गलत रस्ते आ गए, रस्ता खुंज गए, अपने सही रस्ते ते चला जा। पेट दर्द करे लोग पहला आखते ने भी कोई गलत तो नहीं खाधा गया, सुभाविक साडे रोजमर्रा की गल। क्यों? क्योंकि जदों असीं नियमां तो बाहर हो जाते हैं उदों जिंदगी च दुख पैदा हो जाते हैं। असीं जिंदगी के राह तो भुल गए, खुंज गए, हम भूल बिगाड़े, जीवन नूं बर्बाद कर बैठे, दिन रात आत्मिक जीवन नूं बर्बाद किया। अपने भाणे जो चले भाई विछड़ झोटा खावे। जदों कोई अपनी मर्जी मुताबिक जिंदगी में जीवन लग पैंदा है उदों फिर विछोड़े के कारण दुख पाउंदा है, चोटा खांदा है। हम भूल बिगाड़े दिन रात, हर लाज रखाए, हे हरि जियो लाज रख लो, मेरी इज्जत रख लो, हुण ते मैं तुहाडी शरण विच आया, शरण पई दी इज्जत रख लो। हम बारिक तू गुर पिता है, असीं तेरे बच्चे हाँ, तू साडा पिता है। ते पिता का सुभाव बच्चे की भुल मुआफ करके उन्होंने मत देनी हुंदा है, पिता का सुभाव है। असीं तेरे बच्चे हाँ, हाँ जे बच्चा बनना आ जाए तां, जे बच्चा बनना आ जाए। कभी देखो अखबारां में जो असीं नोटिस पढ़ते हैं ना, पिता ने बेदखली नोटिस लिखिया होया है, मैं अपने 20 साल दे अपने 22 सालों के पुत्र नूं जमीन जायदाद तो बेदखल करदा वां। कारण पूछो, कारण की है? पिता फिर कारण नहीं लिखता कि मेरे कहने तो बाहर है, इन्हें मेरा कहना नहीं मन्निया। नौजवान पुत्र ने कहना नहीं मन्निया, पिता ने चल अचल संपत्ति तो बेदखल कर दिता। पर एक पुत्र वो भी है जिहड़ा गोद विच बैठा हुआ है, 2-3 साल की उहदी उम्र है, कदी वो दाढ़ी नूं हथ पांदा है, कदी जेब नूं हथ पांदा है, कदी पग नूं हथ पांदा है। पिता ने कदी नहीं कहा भी इन्हें मेरी दाढ़ी नूं हथ पाया, मैनूं बेदखल करदा वां। नौजवान ने सिर्फ कहना नहीं मन्निया, पिता बेदखल करदा है। हाँ, जिहड़ा गोद विच पिया छोटा बच्चा है वह भावें दाढ़े नूं हथ पाए, भावें पग नूं हथ पाए, उन्होंने पिता कदी नहीं कहता कि मैं अपने 3 साल के पुत्र नूं बेदखल करदा। क्यों?
पिता नूं पता है ये अनजान है, इनू समझ नहीं है, इहदी भुल बख्शण योग है। जदों असीं हौच भर के गुरु परमेश्वर सामने जाने आ, उदों असीं अपने औगण बख्शा नहीं पाते। हाँ, कोई बारिक होके अनजान होके गुरु परमेश्वर के सामने झुक जाता है ते रब भी पिता बन के, गुरु भी पिता बन के नूं माफ कर दिंदा है। छोटे बच्चे नूं समझ नहीं है, वो बच्चा ते अग नूं हथ फड़ना चाहता है, अग दीयां लपटां नूं देख, रंग बिरंगियां लपटां नूं देख फड़ना चाहता है। पर मापिओ दा ते सुभाਅ है ना, वो छोटे बच्चे की संभाल करते हैं, रखवाली का जिम्मा मापिओ ते बन जाता है। क्योंकि छोटे बच्चे नूं समझ नहीं अग की है ते की नहीं। वो ते सोहणे सुंदर रंग वाले सप नूं देखदा है ते सप नूं भी फड़ के झोली विच पाना चाहता है, उहदे नाल खेडना चाहता है। पर मापिओ नूं पता है असीं अपने बच्चे की संभाल करनी है, इहनूं समझ नहीं है। चंचल मत बारिक बपुरे की, सर्प अगन कर मिलै, माता पिता कंठ लाए रखे, आनंद सहज तब खेले। भगत क्यों बख्शिया जाता है? भगत भावें किड्डा ही सियाणा क्यों ना होवे, उहदा पहला गुण यह है मत हुंदी होए इयाणा, उहदा पहला गुण है। किन्नी भी ताकत क्यों ना होवे, निताना बन के चुक जाता है। कोल कुछ भी ना होवे, आपा ही वंडा जाता है। ये तीन लक्षण ने भगत दे, मत हुंदी होए इयाणा, ताण हुंदा होए निताना, अणहुंदे आप वंडाए, को ऐसा भगत सदाए। मत बहुत है, पर जो अपने प्रीतम के कोल जाता है अनजान बन जाता है। मेरे प्रीतम, मैनू किसी चीज की समझ नहीं, तू मत नहीं, हम बारिक, तू गुर पिता है, दे मत समझाए। तू पिता है, असी तेरे अनजान के बच्चे आ, हुण तू मत दी इज्जत जरूर रख ली, पैज रख ले, मैं तेरी शरण विच आ गया वा। गई बहौड़ बंदी छोड़, निरंकार दुखदारी, कर्म ना जाना धर्म ना जाना, लोभी माया धारी। ना मैं कोई चंगा कर्म धर्म करदा वा, ना मेरे को कोई ज्ञान धर्म है। हाँ, लालची हाँ, माया च गलतान हाँ, कर्म ना जाना धर्म ना जाना, लोभी माया धारी। नाम परयो भगत गोविंद का, हाँ मेरा नाम पै गया भी ये गोविंद का भगत है, क्योंकि तेरी शरण में जो आ गया। लोकां देखिया शरण में आ गया भगत है, ते हुण तेरी इज्जत का सवाल बन गया, मेरी दा नहीं। कल नूं मैं गलत काम करा, लोकां कहना गोबिंद दे भगत ने काम कीता है। किते सिख खड़ा होवे ना ठेके दे बाहर, अनजान जिहा इलाका होवे, ते लोकां ये नहीं कहना फलाना सिंह तुरिया जांदा सी। जिहड़े लोग नहीं ना जानते वो कहणगे देखण नूं गुरु नानक दा सिख लगदा है, गुरु नानक दा सिख खड़ा है, गुरु गोबिंद सिंह दा सिख खड़ा है। की होया? कर्म ना जाना धर्म ना जाना, लोभी माया धारी। नाम परयो भगत गोविंद का, ये रखो पैज तुम्हारी, मेरी नहीं, हुण तेरी इज्जत का सवाल है। क्योंकि मैं तेरा भगत खवान लग पिया, तेरा भगत घोषित हो गया, हुण तेरी इज्जत का सवाल बन गया। जे तेरी शरण विच आई गया, हुण एक किरपा कर, मेरे औगण कट भी दई, सचमुच भगत हो जावां। क्योंकि तू तो निमाणिया नूं मान दिंदा है ना, हर जीओ निमाणिया तू मान, निचीजिया चीज करे मेरा गोबिंद, तेरी कुदरत को कुर्बान। जैसा बालक पाए सुभाई, लख अपराध कमावे, कर उपदेश चिड़के बहु भांति, बहुड़ पिता गल आवे। बच्चा सुभावक ही कई अपराध कर लवे, पिता बख्श दिंदा है। दुनियावी पिता हालां वो नहीं इन्हें अपराध बख्शता। पुत्र एक गलती करे माफ कर दिता, 2 गलतियां करे फिर पिता ने माफ कर दिता, 10 करे 20 करे 100 गलतियां पुत्र कर ले पिता माफ कर दिंदा है, पर ज्यादा करे फिर थोड़ी करदा है। कई बारी दुनियावी पिता भी अपने छोटे बच्चे ते रहम नहीं खांदा, ओहदियां बहुतियां गलतियां हो जाण हाथ चुक लैंदा, मारन तक जांदा है। पर रब पिता इन्ना दयालु है, कोई उहदे दर ते अनजान बच्चा बन के ते देखे, 100 नहीं 1000 नहीं लखां ही अपराध कीते होण, रब एडा दयालु है, शरण पए नूं फिर बख्श दिंदा है। जैसा बालक भाए सुभाई, लख अपराध कमावे, 2 4 10 भी नहीं लख लख।
लख अपराध कमावे कर उपदेश, झिड़के बहु भांति, मिठी झिड़क दे के उपदेश कर दिंदा है, अगों तो ये काम ना करी, तैनूं अज समझा दिंदा वा, बाद विच गले नाल भी लगा लैंदा है। कर उपदेश झिड़के बहु भांति, बहुड़ पिता गल लावे, पिछले औगण बख्श ले, सब आगे मार्ग पावे। पिछले गुनाहां नूं बख्श के आउण वाली जिंदगी दा एक रस्ता दिखा दिंदा है। यही अज दे वचन हम बारिक तू हर पिता है दे मत समझाए, मेरे मालक जी तू मेरा पिता है, तू मेरा गुरु है, मेरा पिता है, असी तेरी औलाद तेरे बच्चे हाँ, मैनू मत दे के समझा दिओ। जन नानक दास हर कांडिया हर पैज रखाए, कांडिया मैंने खवाया जाना वा, ऐ मेरे मालक मैं तेरा दास खवाया जाना। लोग आखदे ने गुरु दा सिख है, हुण तेरी इज्जत का सवाल पैदा हो गया, मेरी पैज रख लई, इज्जत रख लई। जन नानक दास हर कांडिया हर पैज रखाए, मेरी इज्जत रख लई, क्योंकि जदों तेरे हुक्मां तो बाहर जाना मैं दुखी हो जाना वा। अज तेरी शरण में आया ताकि मेरे दुख कटे जाना। श्लोक आरंभ होया, दुख दारू सुख रोग पया, जा सुख ताम ना होई, तू करता करना मैं नाही, जा हूं करी ना होई। दुख दारू सुख रोग पया। हुण की होया मेरी जिंदगी विच? अज जो जिंदगी विच दुख पैदा होया, मेरे लिए वो दुख दारू बन गया। उस दुख ने मैनू प्रीतम याद दिला दी, प्रीतम की याद दिला दी। उस दुख ने मैनू परमेश्वर याद करा दिता। उस दुख तो बचन की खातर रस्ते च तुरिया जांदा सा, पैर च कंडे चुभने शुरू होए। उन्हां कंडियां दे दुख ने मैनू एक एहसास करा दिता, आ तेरा रस्ता नहीं, तू उजाड़ विच आ गया है। उस कंडियां दे दुख तो बचन खातर मैं रस्ता लभण तुर पिया वा, मैं सही रस्ते वाल आ गया, मेरा सही रस्ता ते आ बनदा है। मेरे लिए ओही दुख दारू हो गया, दवाई बन गया। और याद रखियो, दुख उदों दारू बनता है, उदों दवाई बनता है, जो दुख का एहसास मनुख की जिंदगी में आ जाता है। तो जो दुख का एहसास आ जाए, उदों फिर मनुख दारू लभण वास्ते तुरदा है, दवाई लभण तुरदा है। उदों फिर वो गुरु वाले पासे आउंदा है। 4 तरह के दुखों की गिनती की सतगुरु की बाणी ने, कह लगे सब तो बड़ा दुख ही जिहड़ा ना रब तो विछोड़ा है। जिद्दण इस गल का एहसास हो जाए ना, मैं विछड़िया होया, तो यह विछोड़े का एहसास का दुख ही दारू बन जाता है। एहसास हो जाए मैं विछड़िया, मिलन तुर पैंदा है। 2 शब्द बड़े नेड़े दे ने, एक विसरना एक विछड़ना। रब नूं कोई विसार दवे ना, भुला दवे, तो गल खत्म हो जाती, मिलन का रस्ता ही बंद हो गया। पता ही नहीं मैं विछड़िया होया, एहसास ही नहीं मैं रब तो विछड़िया होया। विसर जावे रब, फिर मिलाप के रस्ते बंद हो जाते ने। जे विछोड़े का एहसास पैदा हो जाए, मैं विछड़िया होया, जिन्हों इस गल का पता है मैं विछड़िया, वो अज नहीं तो कल जरूर मिल ही जाएगा। विसरना होता भुला देना। जे मैं भुलाई देवां प्रीतम नूं, मिलन के रस्ते बंद हो गए। हाँ, मैं रब नूं भुलाया नहीं, मैनूं ये याद है मैं विछड़िया होया वा। जिदन विछोड़े का एहसास होंदा है, मैं मिलन की खातर उद्यम भी कर लेना, मिलन की खातर गुरु कोल भी चला जाना, मिलन की खातर आपा भी समर्पित कर देना वा। जिस दिन एहसास हो जाए मैं विछड़िया होया, विछोड़े का दुख का एहसास हो जाए, तो उही दुख का एहसास दारू का रूप बन जाता है। 4 तरह के दुख गिनाए सतगुरुआं ने। दुख विछोड़ा, एक दुख भूख, विछोड़ा दुख है एडा बड़ा दुख कि सब तो भयानक मौत जिहड़ी है ना, किसी के शरीर नूं जंबूरां दे नाल मांस नोच नोच के मारना बहुत भयानक मौत है। जिन्होंने बाबा जिवें बाबा बंदा सिंह जी बहादुर उन्होंने शहीद किया गया, जंबूरां नाल मांस नोच नोच के, जंबूरां दे नाल सन्नी नाल मांस नोच नोच के, मांस पुट पुट के किसी को मारना भयानक दुख है। कहने लगे विछोड़ा मौत वर्गा दुखदाई है। विछोड़ा एडा बड़ा दुख है, मानो जिवें कोई मेरे मांस नूं तोड़दा होवे। मांस नूं तोड़िया मनुख एक दिन च मर सकदा है, पर विछोड़ा ते रोज ही मैनूं मारी जांदा है। बिछोहे जंबूर, जंबूर मैंने
जंबूरा नाल मान लो जिवें मांस भी नोचदा होवे, एडे वड्डे दुख ने विछोड़े दे। विछोहे जंबूर खवे ना मंजन गाखड़े, खवे मैंने सहारे ना मंजन मैंने सहारे ही नहीं जाते, गाखड़े मैंने बड़ा औखा है विछोड़े का दुख। दुख विछोड़ा, एक दुख भूख, भुख मौत एक बार मारदी है, भुख दिन च सारा दिन ही मारी जाती है। ते इत्थे दुनियावी रोटी की भुख की गल नहीं है, तृष्णा की भुख अमीर नूं भी लग सकती है, धन की भुख बादशाह नूं भी लग सकती है। तृष्णा की भुख विच तड़फी जांदा है, तड़फी जांदा है, सारी जिंदगी दौड़ भज की, तृष्णा की भुख नहीं मरी। तृष्णा बड़ा बड़ा एक दुख है। दुख विछोड़ा, एक दुख भूख, एक दुख शक्त वार जमदूत, मौत का दुख बड़ा भयानक है। एक दुख रोग लगे तन धाए, वैद ना भोले दारू लाए। लगे एक जिहड़ा दुख है रोग भी बड़ा बड़ा दुख है। तन नूं रोग लग जाए, धन दौलत पैसे दे हुंदियां होया मनुख सुख नहीं भोग पांदा, अमीर हुंदियां होया पदार्थां दे हुंदियां होया सुख नहीं भोग पांदा, सारी सुख खत्म हो जाते हैं। तन नूं रोग लग जाए, इदों बड़ा दुख किहड़ा हो सकता है? दुख विछोड़ा, एक दुख भूख, एक दुख शक्त वार जमदूत, एक दुख रोग लगे तन धाए, वैद ना भोले दारू लाए, वैद ना भोले दारू लाए। ऐसा दर्द दुख सह शरीर। लगे इहो जिहा जीवन में जो दुख आ जाता है ना, ऐसा दारू लगे ना वीर। पूछा ये दुख आया कि वह कारण की इस दुख दे आण दा? कह लगे दुख दे आण दा कारण ही है खसम विसार किए रस भोग, ता तन उठ खलोए रोग। जिदन रब नूं भुला के दुनियावी सुख माणदा है, बदले च शुकराना भी अदा ना करे, ते एक दिन ओही सुख रोग का रूप धारण कर जाते हैं। खसम विसार किए रस भोग, ता तन उठ खलोए रोग। मन अंधे को मिले सजाए, वैद ना भोले दारू लाए। लगे उसे दुख आ जाते हैं, जा सुख ताम ना होई। दुख दारू सुख रोग पिया, उत्थे वो सुख रोग हो जाता है जिस सुख विच मालक का शुकराना अदा ना होवे, जिस सुख दे विच केवल माया दे भोग ही भोग होण। जिथे भोगं तां रोगं, उत्थे रोग भी जन्म ले लैंदे ने। कतक कर्म कमावणे दोष ना काहू जोग, परमेश्वर ते भुलिया व्यापन सदे रोग। मानो सारी सुख रोग का रूप धारण कर गए। हाँ दुख जिहड़ा है वो मेरे लिए दारू हो जाता है, क्योंकि दुख दे विच मैं प्रीतम नूं याद करन लग जाता वा। दुख आए मैनूं रब दी याद आ जाती है, की हुंदा है वो दारू हो जाता है। दुख मोहरा मारन हर नाम। मारन आखदे ने वो जड़ियां बूटियां जड़ियां संखिया दे विच मिला के, मसाले मिला के ਉਹਦਾ कुश्ता तैयार किया जाता है। दवाई मोहरा मैंने संखिया जहर, दुख जहर है, मारदा है मेरी आत्मा नूं, पर ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ मैं नाम रूपी मसाला मिला दिता, कुश्ता तैयार किया। मैं संतोख का मैं पत्थर लिया ते हथी गरीब लोड़वंद की मदद करन रूपी मैं हाथ विच सिला दे नाल मैं हाथ विच पत्थर फड़ लिया। संतोख सिला पीसण हथ दान, हाथ विच पीसण वाला पत्थर जिहड़ा है वो गरीब लोड़वंद की मदद करने वाला फड़ लिया। ते संतोख रूपी सिला दे उपर मैं की कीता? दुख नूं रखिया, मैं उहदे विच परमेश्वर दे नाम मसाले नूं रखिया, इस कुश्ते नूं घोटिया, इनूं रगड़िया, अग च पा साड़िया, कुश्ता तैयार होया। वो इहो जी दवाई बनी जिस दवाई ने मेरे सारे विकारां नूं मार दिता। दुख मोहरा मारन हर नाम, सिला संतोख पीसन हथ दान, नित दित लेहो न छीजै देह, अंत काल जम मारे ठे। लगे आ इहो जिहा मिलिया, जे किते इहो जिहा दारू तू खा लवे ना, ऐसा दारू खाहे गवार। लगे ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ होएगा? तेरी जिंदगी के सारे विकार खत्म हो जाएंगे। ऐसा दारू खाए गवार, जित खादे तेरे जाए विकार। तेरी जिंदगी के विचों विकार दुख पाप खत्म हो जाण। यही दुख जिहड़ा तेनू परमेश्वर की याद विच, जे दुख विच परमेश्वर की याद नूं जोड़ लवे, जिंदगी च सुख पैदा हो जाए। गुरु नानक साहब जी ने एक होर उदाहरण दी नाल कहण लगे, दीवा जगा के रोशनी करनी होवे ना, ते उहदे विच तेल पाना पैंदा है, क्योंकि बिन तेल दीवा क्यों जले? तेल तो बिना दीवा बलदा नहीं है। हुण मैं चाहना मेरी जिंदगी च सुखां दी रोशनी होवे,
सुखां दी रोशनी होवे किवें? दीवा ते मैं परमेश्वर दा नाम बना लिया, विच तेल नहीं है। मैं की कीता? परमेश्वर दे नाम दा दीपक लिया, तेल दी बजाय उहदे विच मैं दुखां नूं पा लिया, दुखां दा तेल पाया। जिवें जिवें दीवा बलदा गया की होया? रोशनी मिलती रही, सुखां दा चानण हो गया, सुखां दी रोशनी फैल गई। पर एक काम नाल होर भी होया, सुखां दी रोशनी ते मिली, जिहड़ा दुखां दा तेल पाया सी वो तेल भी सुकना शुरू हो गया। दुखां दा तेल सुक गया, सड़ गया, खत्म हो गया, सुखां दी रोशनी फैल गई। दीवा तेरा एक, दीवा मेरा एक नाम, दुख विच पाया तेल, दुख तो बाद विश्राम। मेरे लिए दीवा है परमेश्वर जी तेरा नाम, तेरे नाम का दीवा जगाण वास्ते इहदे विच तेल पा दिता, दुखां रूपी दीवा मेरा एक नाम, दुख विच पाया तेल। ते की होया? उन चानण वो सोखिया, दीवा नाम दा जगिया, मैनूं सुखां दी रोशनी मिल गई। ते जिहड़ा दुखां दा तेल पाया सी वो सड़ना शुरू हो गया, दुखां दा तेल घटना शुरू हो गया, सुखां दा प्रकाश बदलना शुरू हो गया। दीवा मेरा एक नाम, दुख विच पाया तेल, उन चानण वो सोखिया, चूका जम स्यो मेल। की होया? मेरे लिए दुख दारू हो गया। उस दुख रूपी तेल ने मैंने सुखां दी रोशनी दे दी, दुखां दा तेल सड़ के खत्म हो गया। गुरु नानक साहब ने एक होर बचन किया, जिहड़ा असीं रहरा साहब दी बाणी च रोज पढ़दे हां। कहने लगे मेरे परमेश्वर जीओ, अज भुख लगी ना मैनू, ते मैं सोचदा चलो तेरे नाम दा भोजन कर लवां। तेरे नाम की एक तांग पैदा हुई, तेरे नाम की भुख लग गई, तेरे नाम नाल मैं जुड़ जावां। हुण जदों भुख लगे तो कुछ खाना ही पैंदा है ना। कहने लगे तेरे नाम की भुख दे विच कितनी किरपा है, तेरे नाम जपण की तांग दे विच कितनी बख्शिश भरी हुई है। तेरे नाम की तांग पैदा हुई तो मेरे दुख खत्म हो गए। तेरे नाम नूं जपण वास्ते चाओ पैदा होया, भुख पैदा हुई, मेरे दुख मुक गए। पुछो किवें? कहने लगे भुख लगे कुछ खाना पैंदा है, नाम की भुख लगी, मैं अपने दुखां नूं खा के खत्म कर लिया। नाम की तांग ने मेरे दुख मुका दिते, क्योंकि नाम की तांग विच वो आनंद प्रगट होया जिथे दुख बचे नहीं। आखां जीवा विसरे मर जाओ, आखण औखा साचा नाओ, साचे नाम की लागै भूख, उत भूखै खाए चलिए दुख। नाम की भुख पैदा हो गई, नाम की तांग पैदा हो गई। उस नाम की तांग ने मेरी जिंदगी के दुख मुका दिते। नाम की भुख लगी, मैं दुखां नूं खा के खत्म कर लिया। साचे नाम की लागै भूख, उत भूखै खाए चलिए दुख। की होया? मेरे लिए दुख दारू हो गया, दुख दारू सुख रोग पया। हाँ, जिद्दन मालक नालों टुट जाना, दुनिया भर दे सुख मेरे लिए रोग बन जाते हैं। जा सुख ताम ना होई। इत्थे प्रोफैसर सहल सिंह जी होरां ने अर्थ कीते ने, जिथे असल सुख आ जाता आत्मिक जिंदगी वाला, ताम ना होई, उत्थे फिर दुख नहीं रह जाता। ते कुछ विद्वाना ने अर्थ यह कीते ने, कहने लगे जा सुख ताम ना होई, जिथे सुख आ जाते ने मेरे मालक उत्थे तेरी याद मुक जाती है। कुछ विद्वाना ने यह भी अर्थ कीते, तू करता करना मैं नाही, जा हो करी ना होई। पर अगली लाइन ने एक बड़ी वधिया गल स्पष्ट की, कहने लगे असल में मेरे मालक जीओ, तू करता मैंने पैदा करना है, करना मैंने सारी कायनात सृष्टि में तू बनाने वाला है, मैं नाही, मैं कुछ भी नहीं हाँ। क्योंकि जिथे मैं प्रगट हुंदी है उत्थे दुख पैदा हो जाते हैं, जिथे हौं मर जाती है उत्थे सुख का प्रकाश हो जाता है। मेरे दुख का कारण ही मेरी हौमे है, हौमे विच अत दुख करना। जिस दिन मैं हौं च फस जाना, दुखी हो जाना, तू करता करना मैं नाही, जा हौं करी ना होई, जा हौं करी ना होई। जिथे मैं हौं च फस जाना उत्थे तू नहीं हुंदा। मेरी जिंदगी च दुख का कारण हो जाता है। हाँ, जिथे मैं अपनी हौं त्याग देना उत्थे सुख आ जाता है। जिन्होंने गुरबाणी ने कह दिता कि मेरे परमेश्वर जीओ, जिन्ना चिर मैं मेरी च फसिया रहा, जब लग मेरी मेरी करे, तब लग काज एक नहीं सरै, जब मेरी मेरी मिट जाए, तब प्रभ काज सवारे आए। बल्कि इथों तक बाणी ने कह दिता कि जब लग जाने मैं कुछ करता, तब लग गर्भ जोन फिरता। जिन्ना चिर मैं सोचा ना मैं कुछ करने वाला वा, मैं गर्भ जोन दुख पाई चला जाना वा।
मानुख की टेक बिरथी सब जान। कह लगे कहो मानुख ते क्या होए आवे, जो तिस भावै सोई करावे। इसके हाथ होए तो सब कुछ ले, जो तिस भावै सोई करे। मेरे मालिक नहीं, सारा कुछ तेरे हाथ में है, मेरे हाथ कुछ भी नहीं है। जब हम होते तब तू नहीं, अब तू ही मैं नहीं। हुण तू ही है, मैं बचिया ही नहीं आ। तू करता करना मैं नहीं, जा हों करी ना होई। जिथे मैं हों च फस जाना, उत्थे फिर तू नहीं हुंदा। बलिहारी कुदरत वसिया, तेरा अंत न जाई लखिया। रहाओ सारी आसा दी वार विच 12वीं पौड़ी दे श्लोक दे विच रहाओ है। मेरे परमेश्वर तेरी कुदरत तो बलिहार, जिहदे विच तू वास करदा है, कुदरत विच वसिया होया है। तेरा अंत मैं देख नहीं सकदा, तेरा अंत पै ही नहीं सकदा। तेरा अंत न जाई लखिया। रहाओ जात मह जोत, जोत मह जाता, अकल कला भरपूर रहया। जात मह जोत, इत्थे जात का अर्थ जात गोत वाली जात नहीं। जात मैंने जिन्नियां भी जातियां ने, जिन्ने भी जीवां दी किस्मां ने, उन्हां विच रब्बी जोत रुमक रही है। हर कण कण विच रब्बी जोत भरपूर है। जात मैं जोत, जोत मह जाता। इत्थे जोत दा अर्थ ज्योतियां, जीवां दे विच तू ही जाणिया जांदा है प्रोफैसर साहब सिंह मुताबिक। ते कुछ विद्वानां दे अर्थ ये ने, जात मह जोत, जिन्नियां जीवां दीयां जातां किस्मां ने उन्हां विच तेरी जोत है, ते तू अपनी जोत विचों ही जाणिया जांदा है। जात मह जोत, जोत मह जाता, अकल कला भरपूर रहा। अकल मैंने संपूर्ण, कला मैंने एक खंड, भाव संपूर्ण ते खंड हर कण कण दे विच तेरा ही वास है। तू सच्चा साहिब सिफत सवालियो, जिन कीती सो पार पया। मेरे मालक तू सदीप सच्चा है, तेरी सिफत सवालियो मैंने अत दी सुंदर है। जिन्ने तेरी सिफत कीती वो विकारां दे सागर तो पार हो गया। जिन कीती सो पार पया। कहु नानक करते कियां बातां, जो किछ करना सो कर रहा। हे नानक कह, इत्थे मेरे करते दियां बातां ने। मेरा करता जो चाहे ओह कुछ ही हुंदा है। जो किछ करना सो कर रहा, जो कुछ उन्हें करना है ओह कुछ जगत विच कर रहे है। बीओ पूछ न मसल धरै, जो किछ करे सो आपे करे। उस कारण ने, करते ने जो कारण बनाया है, उस कारण दे विच करते दा ही हुक्म चलदा है। कहु नानक, हे नानक कह, करते कियां बातां, जो किछ करना सो कर रहा। अगले जिहड़े श्लोक ने, जोग शब्दं ज्ञान शब्दं, मनुख दा धर्म की है, मनुख ने की करना है जगत विच, इस संबंधी विचारा कल दे दीवान विच बेअंत होईयां भुल्लां खिमा कर देणियां। मिल के फतेह बुलाओ जी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।